नमस्कार। सत्यार्थ न्यूज में आपका स्वागत है। जनपद महाराजगंज के रिजर्व पुलिस लाइन में आगामी त्योहारों के दौरान शांति एवं सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए महाराजगंज पुलिस ने मॉक ड्रिल आयोजित किया। पुलिस अधीक्षक सोमेंद्र मीना के नेतृत्व में प्रतिसाद निरीक्षक की निगरानी में मॉक ड्रिल एवं दंगा नियंत्रण अभ्यास आयोजित हुई। मॉक ड्रिल एवं रिहर्सल में सभी पुलिसकर्मी ने हिस्सा लिया। प्रतिसाद निरीक्षक ने दंगा नियंत्रण के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। आगामी त्योहारों होली, चैत्र, रामनवमी एवं ईद के दृष्टिगत जिले में शांति एवं सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने तथा किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए शुक्रवार को जनपद के रिजर्व पुलिस लाइन परिसर में दंगा नियंत्रण मॉक ड्रिल का विशेष आयोजन किया गया। जनपद महाराजगंज के पुलिस अधिकारी सोमेंद्र मीना के निर्देशन में हुई मॉक ड्रिल एवं दंगा नियंत्रण अभ्यास में सभी पुलिसकर्मी शामिल हुए। महाराजगंज रिजर्व पुलिस लाइन परिसर में हुई मॉक ड्रिल में एसपी सोमेंद्र मीना ने आपातकालीन स्थिति से बारीकी से निपटने, बलवा से निपटने के बारे में जरूरी दिशा निर्देश दिए। पुलिस टीम को दंगा निरोधक, बलवा निरोधक उपकरणों का प्रशिक्षण एवं अभ्यास कराया गया। पुलिसकर्मियों को विभिन्न शस्त्रों और दंगा नियंत्रण उपकरणों, टेयर गैस गन, आंसू गैस के गोले आदि के संचालन का विशेष प्रशिक्षण दिया गया। पुलिस बल को दंगाइयों से निपटने के लिए विभिन्न तरीके सिखाए गए। साथ ही अभ्यास के दौरान भीड़ को तितर बितर करने के विभिन्न तरीके भी बताए गए। महाराजगंज से संवाददाता शिवरतन कुमार गुप्ता राज की। चार टुकड़ों में विभक्त भी होगा, दूर से दिखाई नहीं देता, लेकिन इसका यही है मैकेनिज्म। जोड़ देंगे। आप लोग दोनों भी इधर आइए, दोनों लोग पीछे आइए। ये देख लीजिए, ये जो प्लास्टिक प्लेट है बैरल या मजल लोडिंग ये होती है। ये मजल लोड हो गया, किंतु ये निष्क्रिय है, इसमें कोई एनर्जी नहीं, कोई पावर नहीं है, तो ये दूर तक जाएगी नहीं। अब पावर के लिए हमें एक ब्लैंक कार्टिज है, इसी के धक्के से, इसी के ऊर्जा से, गैस से ये दूर जाता है, बलवायु तक या कोई पदरी है उसको तक पहुंचाया जाता है। देख लीजिए, ये भी रिपोजिट करके ही फायर किया जाता है। एंटी राइट गन में ले आइए दीजिए। इसमें दो फंक्शन के रूप में कार्य करता है। ये हाथ में हमारी प्लास्टिक प्लेट है, पकड़िए इसको। ये चार भागों में विभक्त हो जाता है जब फायर के बाद। ये देख लीजिए, चार टुकड़ों में विभक्त भी होगा, दूर से दिखाई नहीं देता, लेकिन इसका यही है मैकेनिज्म। जोड़ देंगे। आप लोग दोनों लोग इधर आइए, दोनों लोग पीछे आइए। ये देख लीजिए, ये जो प्लास्टिक प्लेट है बैरल या मजल लोडिंग ये होती है। ये मजल लोड हो गया, किंतु ये निष्क्रिय है, इसमें कोई एनर्जी नहीं, कोई पावर नहीं है, तो ये दूर तक जाएगी नहीं। अब पावर के लिए हमें एक ब्लैंक कार्टिज है, इसी के धक्के से, इसी के ऊर्जा से, गैस से ये दूर जाता है, बलवायु तक या कोई पदरी है उसको तक पहुंचाया जाता है। देख लीजिए, ये भी रिपोजिट करके ही फायर किया जाता है।